मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम टू फैल्कन राइडर्स चैनल पे एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है। तो आज जो टैगलाइन का वीडियो आप देख ही रहे हैं कि टैगलाइन से आपको समझ में आ रहा है कि आज क्या है। हम लोगों का मानसून आ चुका है। तो एक्चुअली एक ऑफिशियल काम से हम विष्णुपुर जा रहे हैं, तो सोचा कि थोड़ा सा ब्लॉग कर लें। तो आज बाइक नहीं, आज एस्टार जो मेरा कार है उसमें जा रहे हैं। ये तो गाड़ी अभी ड्राइव कर रहा है सुरजीत। हाय फ्रेंड्स, आपने इसको देखा था, हम लोग एक विष्णुपुर का जो ब्लॉग किए थे, राइड किए थे पिछला बार। तो आज दुर्गापुर से विष्णुपुर तक का ये राइड है। मस्त वेदर है, मतलब मन खुश हो गया। बहुत इतना गर्मी था। इट वाज अराउंड 42 डिग्री सेंटीग्रेड इन दुर्गापुर एंड वेस्ट बंगाल इन द लास्ट आई थिंक 15 डेज। इट वाज बर्निंग लाइक हॉट। तो आज थोड़ा सा राहत मिला है। दुर्गापुर में भी बारिश हुआ है। हम लोग जब यहाँ से दुर्गापुर से निकल रहे थे तो वहाँ भी बारिश स्टार्ट हो गया था। तो अभी बांकुड़ा का रास्ते पे है, तो मस्त आ रहा है। तो आप भी इस वीडियो को एंजॉय करिए। तो होप यू लाइक द वीडियो। चलिए।